रायगड़ा जिला गुडारी ब्लॉक रे वज्रपात घटी 2 जन महिलांकर मृत्यु घटी। मृतक माने हेले गुडारी मिली ढेपसाहीर सोनाली गौड़ एवं रूपाली गौड़। वज्रपात रे अन्य जने युवती गुरुतर भावे आहत होइछंती। सूचना मुताबक सोनाली गौड़ एवं तांको सांगमाने मिसी बणभोजी करबाकू गुडारी निकटस्थ बणकू जाइथिबा बेले घटिथिला एही दुर्घटना। हठात वज्रपात रे 2 जनकर घटनास्थल रे ही मृत्यु होइथिला। जनक अवस्था गुरुतर थिबारु तांकू तुरंत उद्धार करी गुणपुर उपखंड चिकित्सालय भर्ती करे चिकित्सा चली। रायगड़ार विजय कुमार दास का रिपोर्ट, खबर ओडिशा।